आजा डूब जाऊं तेरी आंखों के वो सन में स्लो मो मेरी भाभी वाली बेबे की मैं कार ले बैठी रूप की कर रुखाली घूंघट की फटकी कैसे छोड़ दूँ तुझसे मोहब्बत करना, मैं कैसे छोड़ दूँ तुझसे मोहब्बत करना। तू किस्मत में ना सही पर दिल में तो है ना। तेरी चाहत जो मेरे साथ साथ चलती है, बस यही बात ज़माने को बुरी लगती है, बस यही बात Ты моя царица, сок мой Мариванна, меня зачаровала. Дикая львица, ты моя царица, нужен алкоголь, но же выпьем за любовь. Снова ругать кандалы, на руки мои ты надела кандалы. सोनी बड़ी लगदी है जद कुड़ती पावे काले रंग दी थोड़ा जा मेरे नेड़े आ तेरे उत्ते लगदा नजरे सब दी लग तेरा हिलदा हम तो दिल दे ही चुके बस तेरी हाँ है बाकी थोड़ा सा प्यार हुआ है थोड़ा है बाकी And your time starts now. सबने मास्क पहन लिया, अभी कॉपी करना शुरू करते हैं। सर को घंटा भी नहीं पता चलेगा कि किसकी आवाज है। ए, कौन बात कर रहा है ये? चलो पहले क्वेश्चन का आंसर लिखो। इलेक्ट्रोलिसिस इज द पासिंग ऑफ डायरेक्ट इलेक्ट्रिक करंट थ्रू एन इलेक्ट्रोलाइट। आवाज कैसे आ रही है? अरे छोड़ो उसको घंटा भी नहीं समझ आ रहा है। अपना आंसर लिखो। अबे पीछे देख। तेरे पे शक आ रहा है। मुंह खोल, मुंह खोल। अबे वो नहीं, मैं हूं मैं। मैं आखिरी बार पूछ रहा हूँ, कॉपी कौन कर रहा है? There are lots of electrons in an atoms. अबे वो लड़की है। सॉरी दीदी। Now if you want to distinguish between those electrons, अबे वो लड़का है, then we need to name them. अबे इधर देख, by principal quantum number. अबे टीचर अंधे बहरे मैं हूँ। We actually mean that the probability of finding the electron is high within that particular radius. पहला आंसर होता है समा। क्या बोलती तू? क्या बोलूं मैं? सुन सुना आजी के खंडाला क्या करूं आके मैं खंडाला घूमेंगे फिरेंगे नाचेंगे गाएंगे ऐश करेंगे और क्या। ओ मेरी जवानी को कह देगी तो खोल दूंगा अम्ब्रेला। नाच मेरी लैला लैला, नाच मेरी लैला, नाच मेरी लैला लैला, नाच मेरी लैला, आए नाच मेरी लैला लैला। अगर हम कभी तुम्हें फोन ना करें ना तो दिल छोटा मत करना, क्योंकि हम तुम्हें फोन से नहीं दिल से याद करते हैं। तुम तो धोखेबाज हो, वादा करके भूल जाती हो। तुम तो
बीच लहरा के हिरनी जैसी चलती है, पल में तोला पल में भाषा कितने रंग बदलती है, जिसको आज ब्लू है पानी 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 पानी, और तुम भी सानी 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 सानी। आ जाओ एकदम बीच यार, फोटो मेरी खींच की किस्मत हो। क्या हो गया है? हाथ क्यों छोड़ दिया है? तो पकड़ो से। हाथ क्यों छोड़ दिया? पकड़ो ना। अरे पकड़ो ना हाथ मेरा। क्या हो गया? क्यों छोड़ दिया है? देख लेना याद मैं आऊंगा, जब दूर बहुत चला जाऊंगा, तब रोते रहना याद में मेरी लौट न वापस आ। मेरे एक गुस्से के कारण तूने रिश्ता तोड़ दिया। बाबू बाबू कहती थी, बाबू को ही छोड़ दे। लोग कहते हैं कि जिसे सबसे ज्यादा प्यार करो वो प्यार की कदर नहीं करता, कि जिसे सबसे ज्यादा प्यार करो वो प्यार की कदर नहीं करता। पर सच तो ये है कि जो प्यार की कदर करता है उससे कोई प्यार नहीं करता। सीधे सीधे जहर दे दो, पर किसी को झूठा प्यार, झूठी कसम, झूठा भरोसा और झूठी तसल्ली मत देना प्लीज। जिनकी मोहब्बत सच्ची होती है ना, वो लड़ाई चाहे रोज करे, मगर एक दूसरे को छोड़कर कभी नहीं जाते। बेबी आई लव यू। आई लव यू टू। कितना प्यार करते हो तुम मुझसे? जितना तुम करती हो। कमीने, इसका मतलब तू भी टाइम पास कर। मर जाओ तुम क्यों नहीं मरते हो? मर जाओ तुम। हर पल हर लम्हा मैं खुद से ये कहता रहता हूँ, जो ऐ दिल तू क्यों रोता है? ये दुनिया है, यहाँ ऐसा ही होता है। अबे वो देख, बैग पड़ा है वहाँ पे। भाई इसमें तो बहुत पैसे होंगे। हाँ चल चल लेते हो। पैसे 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 पैसे। खोल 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 खोल। अबे इसके अंदर तो 2 बम है। चल एक काम कर, इसको ना पुलिस के पास लेके चलते हैं। ठीक है। लेकिन रास्ते में अगर एक बम फट गया तो झूठ बोल देंगे ना कि एक ही मिला था। लड़की पागल है पागल है पागल है पागल है। इतना एटीट्यूड मत दिखा पगली, वरना जैसे रोज स्टेटस चेंज करता हूँ ना, वैसे ही तुझे भी चेंज कर दूंगा। हाँ, एक बात बता, ऐसी कौन सी चीज है जिसे खाने से दिन भर भूख नहीं लगती? धोखा। ले पेट्रोल डाल दे, टंकी फुल कर दे। दादा पैसे कहाँ? अरे ये मिस्टर इंडिया के पैसे है, ये दिखाई नहीं देते लेकिन है। तू पेट्रोल डाल। अच्छा चल ढक्कन खोल तो। कहाँ नली कहाँ है इसकी? अरे ये मिस्टर इंडिया की नली है, ये दिखाई थोड़ी देती लेकिन है। खोल।
हम खुला प्यार करेंगे नहीं करेंगे डर के, तेरे घर वाले भड़के तो मना लूंगा, ज्यादा दिन नहीं बेबी देखो मेरी वाली बना लूंगा, चलेंगे हम ट्रिप पे तब खाना वाना बना दूंगा, गिटार बजाने आता है प्यारा गाना सुना दूंगा, दूसरे के प्यार में गिरने से तुझे बचा रहा हूँ, सब मुझे भाव तेरी फिर भी सबको हटा रहा हूँ, तेरे बारे में सबको अच्छी बातें बता रहा हूँ, तेरे लिए मम्मी डैडी को मैं घर पे मना रहा हूँ। मेरी जिंदगी की 3 गलतियां, पहली हर किसी पर विश्वास किया, दूसरी हर किसी की खुद से ज्यादा परवाह की, और तीसरी कभी किसी को धोखा नहीं दिया। सोने प्यार भी नहीं करदा, चन्ना मेरा तोड़दा है दिल वे, चन्ना मेरा। किसे पूछूं है ऐसा क्यों, बेजुबां सा ये जहां है। खुशी के पल मेरी आदतें इतनी खराब हैं कि पानी भी पीऊं तो लोग शराब समझते हैं, मैं चुप रहता हूँ ज्यादा बोलता नहीं, तो ये 2 कौड़ी के लोग खुद को मेरा बाप समझते हैं। अरे अरे अरे, जब कोई बोलता है ना कि मुझे किसी से सच्चा प्यार हो गया, मेरे दिल से एक ही आवाज निकलती है, मस्त जोक मारा रे। I got broads in Atlanta, just to lean the family, credit cards in the scammers, hitting the licks in the